Welcome at the Girls Academy. Assalamu alaikum students. Welcome to the Girls Academy. This is our unit number 1, Introduction to Biology, and lecture number 2, Levels of Biological Organization. As we know that higher levels of organization are built from lower levels, and there are different kinds of organisms from simple to complex. Now every organism it is formed from specific biological organizations, and these organizations are also from simple to complex. Now here are the these levels. Number 1, atoms. Number 2, molecules. Number 3, cell. Number 4, tissue. Number 5, organ. Number 6, body system. Number 7, organism. Number 8, population. Number 9, community. Number 10, ecosystem. And number 11, biosphere. हम स्टेप बाय स्टेप इन सारे लेवल्स को डिटेल में देखेंगे सो दैट हमें सही से समझ आ जाए. नंबर 1 इज़ एटॉमिक एंड सब एटॉमिक लेवल्स. नाउ इस लेवल को समझने के लिए सबसे पहले हमें थोड़ा बेसिक में जाना पड़ेगा. वी ऑल नो दैट देयर आर सम बेसिक सब एटॉमिक पार्टिकल्स विच आर एज यू कैन सी हेयर न्यूट्रॉन, proton and electron. These two, proton and neutron, these are present inside or in the central part of an atom, which is nucleus. This red one and the gray one, these are protons and neutrons. And outside the nucleus there are particular orbits or shells in which electrons revolve having negative charge. So these three are subatomic particles, and these are very very small that we cannot see them without an electron microscope. These three particles, they combine together and then they form an atom. Now an atom is also a very very small particle. So all living and non-living matter is formed of simple units called atoms and subatomic particles such as protons, electrons and neutrons. ये बात बहुत ही ज़्यादा important है समझने के लिए कि atom जो है वो basic unit है सारे living and non-living matter का. Living की हम बात previous lecture में कर चुके हैं. It includes all the living organisms like animal, plants and microorganisms. And non-living matter में आ जाते जैसे air, water, soil, light, everything. मतलब इस यूनिवर्स में हर एक चीज़ जो है दैट इज़ मेड अप ऑफ एटम्स. नाउ हाउ कैन वी डिफाइन एटम? एन एटम इज़ द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एटम ऑफ एन एलिमेंट दैट रिटेन्स द प्रॉपर्टीज ऑफ दैट एलिमेंट. एक एटम जो है वो बेसिकली स्मॉलेस्ट पार्टिकल है एलिमेंट्स का, और इस एटम के पास उस एलिमेंट की सारी प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती है. नाउ वॉट इज़ एलिमेंट, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे. एन एलिमेंट इज़ अ प्योर सब्सटेंस consisting only of atoms that all have the same numbers of protons in their nuclei. There are different kinds of atoms. For example, hydrogen, it has only one proton, it has atomic number 1, so it is hydrogen. If an atom has two protons, so it is helium. And if an atom has, for example, 7 protons, then it is nitrogen. So every atom is different from another atom on the basis of number of प्रोटॉन्स. अब होता क्या है कि एक जैसे सारे जो एटम्स होते हैं, जैसे हाइड्रोजन है, ऑल हाइड्रोजन एटम्स दे फॉर्म हाइड्रोजन एलिमेंट, एंड ऑल द नाइट्रोजन एटम्स दे फॉर्म नाइट्रोजन एलिमेंट. हेयर आर द एग्जांपल्स ऑफ एलिमेंट, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन, कैल्शियम एक्सेट्रा. देर आर मैनी एलिमेंट्स. नाउ अमंग दीज एलिमेंट्स there are approximately 95 elements, and among these elements 16 are called bio elements. Now here the word bio means living or life. So these are the elements which are used in forming the body mass of living organisms. Living organisms ki body mass ko form karne ke liye jo elements chahiye, jo elements inki body ko form karte hai, unko kaha jata hai bio elements. Basically nature mein total 95 elements hai, उनमें से जस्ट 16 है जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी को फॉर्म करते हैं, एंड दीज आर 16 इन नंबर. इन ह्यूमन बॉडी ओनली 6 बायो एलिमेंट्स अकाउंट फॉर 99% ऑफ द टोटल मास.
Let's look at this percentage composition of bio elements by mass of a human being. Here you can see there is relative mass percentage from 0 to 70, and there are the bars, this graph showing this oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, their percentages in the human body. Oxygen accounts for 65% of the body mass of human. Carbon 18%, hydrogen 10%, nitrogen 3%, calcium 2% and phosphorus 1%. ये सारे elements मिल के total 99% body mass बनाते हैं किसी भी human being का. और जो बाकी बायो एलिमेंट्स है जो कि टोटल जस्ट 1% बॉडी मास फॉर्म करते हैं वो है पोटेशियम 0.35%, सल्फर 0.25%, क्लोरीन 0.15%, सोडियम 0.15%, मैग्नीशियम 0.05%, आयरन 0.004%, कॉपर ट्रेस, लाइक ट्रेस मींस बहुत ही कम, बहुत ही इन अ वेरी लिटिल अमाउंट, मैगनीज ट्रेस, जिंक ट्रेस एंड एल्यूमिनियम ट्रेस अमाउंट्स. सो ये 16, दीज आर द 16 बायो एलिमेंट्स. दीज बायो एलिमेंट्स हैव स्पेशल प्रॉपर्टीज विच मेक देम पर्टिकुलरली अप्रोप्रिएट एज बेसिस फॉर लाइफ. यानी कि इन बायो एलिमेंट्स में ऐसी स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज है कि ये लाइफ को जनरेट करती है, दे फॉर्म लाइफ. बाकी जो जितनी भी एलिमेंट्स हैं वो लाइफ नहीं फॉर्म कर सकते, बट दीज 16 बायो एलिमेंट्स कैन. नाउ we move towards the next level, which is the molecular level. First of all, let us discuss that what is a molecule. All the atoms that are present in an organism or the elements, they cannot be found in isolated form. So the atoms of different elements combine with each other through ionic or covalent bonding to produce compounds. Here in this particular figure you can see that there are different atoms, this red one, orange one, white and black and blue, these all are atoms of different elements. Now these elements, they combine together by forming either ionic bond or covalent bond, and then they form a molecule. This molecule is basically the stable form and it is a complex form. In organisms, elements usually do not occur in isolated forms. So this is molecule. Now molecules can be micromolecules or macromolecules. So the molecules with low molecular weight are called micromolecules. ये word micro है, ये ही हमें बताता है. micro का मतलब ही होता है बहुत छोटा. तो वो सारे molecules जिनका molecular weight बहुत ज़्यादा कम होता है वो micromolecules है, such as carbon dioxide and water etc. Here you can say carbon dioxide में one carbon combines with two oxygen. It is a very small molecule. And in water, H2O, one oxygen combines with two hydrogen atoms by covalent bond. Next we have macromolecules. These are the molecules with high molecular weight. ऐसे molecules जिनका molecular weight ज़्यादा होता है, such as starch, lipids, proteins, etc. ये सारे complex molecules हैं, इसलिए इनको कहा जाता है macromolecules. Here we have protein, carbohydrates and lipids. नेक्स्ट बायोलॉजिकल वर्ल्ड हैज़ टू टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स. इन माइक्रो और मैक्रो मॉलिक्यूल्स में भी टू टाइप्स हैं मॉलिक्यूल्स की, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स एंड इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स. एनी मॉलिक्यूल कंटेनिंग बोथ कार्बन एंड हाइड्रोजन, उसको हम कहते, दैट इज़ कॉल्ड ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल. सम मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड अबंडेंट ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स इन ऑर्गेनिजम्स आर ग्लूकोज, एमिनो एसिड्स, ग्लिसरॉल, न्यूक्लियोटाइड्स लाइक ATP, ADP, AMP एटसेट्रा. ग्लूकोज, इट हैज़ कार्बन एंड हाइड्रोजन प्रेजेंट इन इट. अमाइनो एसिड, इट हैज़ कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन. ग्लिसरॉल, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, सेम यही, एंड ऑक्सीजन, यही एलिमेंट्स है इसमें. सो बिकॉज इनमें कार्बन हाइड्रोजन है तो ये सारे के सारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, एंड दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स फाउंड इन एनी ऑर्गेनिज्म. Next we have inorganic molecules. They do not include carbon and hydrogen together in a molecule. Inorganic की अगर example मैं आपको पिछली slide से दूँ, so it is carbon dioxide, because it has only carbon, no hydrogen, so it is inorganic. And water, H2O, it does not have carbon.
नेक्स्ट नेक्स्ट कम्स दी ऑर्गेनेली एंड सेल लेवल. सो ये डिफरेंट जो मॉलिक्यूल्स है ये भी आइसोलेटेड फॉर्म में किसी एटम में प्रेजेंट नहीं हो सकते. डिफरेंट मॉलिक्यूल्स माइक्रो और मैक्रो दे कंबाइन टुगेदर एंड दे फॉर्म ऑर्गेनेली. Now, organelle, it is a subcellular structure that has one or more specific functions to perform in the cell. कोई भी organelle जो है वो subcellular structure है. Subcellular cell से छोटा एक structure है जो cell के अंदर present होता है. अब ये organelle बनी कैसे? By the combination of different micro and macro molecules. जब ये micro और macro molecules आपस में combine होते हैं then they form the ऑर्गेनेली. और हर ऑर्गेनेली का अपना एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है वो जो वो सेल के अंदर ही परफॉर्म करता है. नाउ हेयर वी हैव सम एग्जांपल्स लाइक क्लोरोप्लास्ट. इट्स एन ऑर्गेनेली. इट हैज़ अ स्पेसिफिक फंक्शन दैट इट इसमें फोटोसिंथेसिस होती है. नेक्स्ट वी हैव गोल्जी अपरेटस. इसका काम है मॉडिफिकेशन ऑफ सर्टेन मॉलिक्यूल्स. देन न्यूक्लियस विच इज़ द कंट्रोल सेंटर ऑफ द सेल. सेल कंप्लीट सेल को कंट्रोल करता है और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए डायरेक्शन देता है. नेक्स्ट हेयर इज़ द माइटोकॉन्ड्रिया विच इज़ द पावर हाउस ऑफ द सेल. लाइजोसोम पर्टिकुलर मटेरियल की डाइजेशन करता है एंड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसकी भी कुछ पर्टिकुलर फंक्शंस है लाइक प्रोटीन सिंथेसिस, लिपिड मेटाबॉलिज्म एट्सेट्रा. सो ये सारे ऑर्गेनेली अगर आप गौर से देखें हर ऑर्गेनेली का अपना अपना एक पर्टिकुलर फंक्शन है जो परफॉर्म करता है. नाउ व्हेन दीज ऑर्गेनेलीज कंबाइन टुगेदर देन दे फॉर्म सेल. Now, cell is the basic structural and functional unit of life. अब cell structural unit भी है life का और functional भी है. अब ये कैसे ये structural और functional unit बन गया? क्योंकि इसमें particular organelles है. हर organelle अपना अपना काम करती है और वो सारा काम जो है वो cell का काम बन जाता है. सो इसीलिए हम कहते हैं कि ऑर्गेनेली में जो है सेल के अंदर डिवीजन ऑफ लेबर होती है. वो डिवीजन ऑफ लेबर जो है कि हर ऑर्गेनेल अपना अपना काम कर रही है वो एक पर्टिकुलरली सेल का काम बना देती है. द अरेंजमेंट ऑफ द ऑर्गेनेली स्पीक्स ऑफ द डिवीजन ऑफ लेबर विद इन द सेल. लाइक फॉर एग्जाम्पल प्रोटीन सिंथेसिस होती है सेल में तो न्यूक्लियस उसके लिए डायरेक्शन देता है. उसके बाद राइबोसोम्स प्रोटीन को प्रिपेयर प्रोटीन सिंथेसिस करती है. इसके बाद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो इसको मेम्ब्रेन में पैक करती है. देन गोल्जी अपरेटस इसको मॉडिफाई करेगी और इस सारे काम के लिए जो एनर्जी चाहिए वो माइटोकॉन्ड्रिया प्रोवाइड करेगा. एंड द नंबर एंड टाइप ऑफ ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट इन अ सेल डिपेंड ऑन द टाइप ऑफ सेल वेदर प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल. नाउ अब ये सारी की सारी ऑर्गेनेलीज एक ही सेल में या हर ऑर्गेनिज्म के हर एक सेल में प्रेजेंट नहीं होती. ये ऑर्गेनेलीज अब कौन सी ऑर्गेनेली किस सेल में कितनी होगी, कितना नंबर ऑफ ऑर्गेनेलीज एंड कौन सी ऑर्गेनेलीज होगी, ये डिपेंड करता है कि कौन सा टाइप ऑफ सेल है. फॉर एग्जांपल अगर ह्यूमन का सेल ह्यूमन का मसल सेल है तो उसमें माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो ज़्यादा होंगे नंबर में. इसी तरह अगर प्लांट का मेसोफिल सेल है जिसने जैसे लीव्स में जो कि ग्लूकोज प्रिपरेशन करेगा तो उसमें क्लोरोप्लास्ट ज़्यादा होंगे. So this is it for today. As you can see we have here a plant cell structure. This plant has different organelles और ये organelles मिलके complete एक cell बना देती है. So in this lecture यही तक होगा. आगे next lecture में हम further इंशाल्लाह इसको proceed करेंगे.